तो हेलो एवरीवन, कैसे उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। और जैसा कि आप जानते हो, हर बाइक लवर का अपना सपना होता है कि मैं अपनी बाइक को नया से नया करूँ। उसमें सबसे बड़ा रोल होता है हमारे एग्जॉस्ट का। वो एग्जॉस्ट कोई यमाहा का, कोई किसी का एग्जॉस्ट लगाता है। गरीब का होता है कि वो अपने 500 700 एग्जॉस्ट खरीदे और उसके अंदर लगाए। एग्जॉस्ट हमने भी एक परचेस किया, हम उसको बताएंगे, उसका रेट बताएंगे। पहले उसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। आप देख सकते हो ये एलसी का हमने परचेस किया है। जो हम किसी भी डिलक्स बाइक है, जैसे हमारे पास स्कूटर बाइक है, अदर बाइक है, किसी भी नहीं लगा सकते। ये बहुत बड़ी व्हीकल है, इसमें ज़्यादा फर्क नहीं है। इसका मैं लास्ट में आपको प्राइस बताऊँगा, आप बिलिंग बनेगी। इसका देखने को भी ऑल मेटल का